हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। सचिन हेल्थ केयर फार्मासिस्ट यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियो और रोचक वाली वीडियो आपको मेडिसिन वाली वीडियो आपको मिलती रहेगी। हेलो दोस्तों, ठंड का मौसम चालू हो गया है और ठंड के मौसम में बच्चों में सर्दी खांसी होना आम हो जाता है। सर्दी की वजह से बच्चों में सांस लेने में दिक्कत आ जाती है और वो गले में इन्फेक्शन और नाक बहने जैसी समस्या हो जाती है। मैं बताऊंगा कपारेस्ट सायरप के बारे में। कपारेस्ट पीडी जो कि बलगम वाली खांसी यानी कफ वाली खांसी में इसका यूज़ किया जाता है। ये सेंचुर फार्मा द्वारा बनाई जाती है और इसकी एमआरपी लगभग 124 रुपये है दोस्तों। इसमें 3 कंटेन आते हैं, टर्बुलालिन सल्फेट और एम्ब्रोक्सिल और गुआइफेंसिस आता है। अब देखेंगे इसमें टर्बुटालिन जो कि 1.25 mg होता है और गुआइफेंसिस 50 mg एंड एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg होता है दोस्तों। इसमें जो गुआइफेंसिस होता है, जो फेफड़ों में कफ जमा हो जाता है, ये कफ को पतला करता है और आसानी से बाहर निकलता है। जो कि खांसी आती है जिससे कफ बाहर निकल जाता है और सांस लेने में आसानी हो जाती है। और इसमें जो एम्ब्रोक्सोल होता है, एम्ब्रोक्सोल भी कफ को बाहर निकालने में काम करता है। फेफड़ों से जो कि कफ जमा हो जाता है, बलगम को बाहर निकालता है और पतला करता है जिससे कि आसानी से बलगम बाहर निकल सके। और इसमें एक टर्बुटालाइन होता है जो कि फेफड़ों में श्वसन में वायु मार्ग में जो रुकावट होती है उसको दूर करता है और सांस लेने में जो भी दिक्कत होती है उसको हटाता है। और दोस्तों, सायरप के अलावा आप बच्चों को स्टीम भी दे सकते हैं। जैसे गर्म पानी में आप बच्चों को स्टीम दे सकते हैं। और एक जो कि एक नेबुलाइज़र आती है, नेबुलाइज़र से भी आप मास्क लगाकर बच्चों को भाप दे सकते हो जिससे कि सांस लेने में जो भी दिक्कत हो रही है वो दूर हो जाती है और जो भी कफ होता है वो भी आसानी से बाहर निकल जाता है। दोस्तों, बच्चों को गर्म चीज़ें खिलाएं ताकि वो अच्छा महसूस कर सके। और मैं बताऊंगा GP100 सायरप के बारे में, जिसका जेनरिक नाम सेपेक्जिम है दोस्तों। GP100 एफडीसी कंपनी द्वारा बनाई जाती है और इसकी एमआरपी लगभग 79 रुपये है। GP सायरप का उपयोग बैक्टीरिया से लड़ने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग सर्दी खांसी, टाइफाइड, बुखार, ईयर इन्फेक्शन, गले में इन्फेक्शन और सर्दी में किया जाता है। दोस्तों, ये आपको मेडिकल पे कहीं पे भी आसानी से मिल जाएगी और ये एफडीसी कंपनी की नामी ब्रांड है और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है दोस्तों। हेलो दोस्तों, मैं बताऊंगा इसका यूज़ कैसे करें। इसमें एक डिस्टिल वाटर होता है, स्टेरिल वाटर, जो कि 30 ml का होता है और इसकी कैप ऊपर से निकाल के और ढक्कन खोल के इसे मिक्स करके इसका भी जो निशान है, मार्क, अब देखेंगे दोस्तों, देखो इसमें जो मार्क है यहाँ तक मिलाए, इसको अच्छे से मिलाए और पूरा डिस्टिल वाटर इसमें डालें और अच्छे से हिलाए और मिक्स करें ताकि जो भी कंटेन है अच्छा सा मिक्स हो सके और एक लिक्विड बन सके। दोस्तों, मिक्स करने के बाद अच्छा इसके ऊपर एक कैप लगी होती है। इसमें 5 ml, 10 ml और 10 ml की होती है, जो कि दोस्तों नापने के लिए जाती है कैसे कैसे डोज देना है। अगर आपका बच्चा 1 से 3 ईयर का है तो आप 2.5 ml दे सकते हैं और 3 ईयर से ऊपर है, 5 साल के हैं तो कम से कम 5 ml दे सकते हैं और 5 साल से ऊपर के हैं तो कम से कम 10 ml आप सुबह शाम खाना खाने के बाद दे सकते हो। दोस्तों, कपारेस्ट पीडी सायरप और GP100 सायरप सर्दी खांसी और बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी है और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है। बात करने जा रहे हैं सिनारेट सायरप के बारे में, जो कि सेंचुर फार्मा द्वारा बनाई जाती है। ये 75 ml की आती है दोस्तों और इसमें पैरासीटामॉल, फिनाइलफेरिन, मेलिएट और क्लोरोफेनिक सोडियम सिट्रेट होता है, जो कि सर्दी के लिए काम में आती है और इसकी एमआरपी लगभग 121 रुपये है।
और ये जून 2022 और मई 2025 की इसकी एक्सपायरी है दोस्तों। ये सर्दी के लिए बेस्ट है, जो कि बच्चों में उपयोग की जाती है। अगर बच्चों में सर्दी है और फीवर आ रहा है तो सिनारेस्ट सायरप का उपयोग किया जाता है। जैसे स्नेजिंग में बार बार छींकें आ रही है तो इसका उपयोग किया जाता है। ये बच्चों को 1 से 3 ईयर 2.5 ml और 3 से 5 ईयर 5 ml और उससे बड़े उन्हें 10 ml दे सकते। वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।